हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल फार्मा लेक्चर ब्लॉग। सो आज देखेंगे हम ग्रीन लिंटस सायरप। सो इससे देखने से पहले चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आप लोग सपोर्ट करो ताकि मैं अच्छे वीडियो और अपलोड करूं और मेडिसिन के बारे में नॉलेज दूं आप सबको। और मेडिसिन को कैसे यूज़ करते हैं, सायरप को, बॉटल को, मेडिसिन जो भी रिलेटेड है आपका मेडिसिन जो होता है वो मैं पूरा आपको इन्फॉर्मेशन दूं। सो स्वागत है आप सबका फार्मा लेक्चर ब्लॉग में। आज देखेंगे हम ग्रीन लिंटस सायरप। तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करो, ठीक है। ये बात मैं रिपीट कर रही। ड्रग इंस्ट्रक्शन चेकर, ये लिस्ट जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये पूरी लिस्ट है। सेट्रिजिन फॉर सर्दी, और ग्रीन लिंटस क्यों यूज़ होता है, कफ के लिए, खांसी है आपको और खांसी में आपको ड्राई कफ है, बलगम आ रहा है, सो आप ये ग्रीन लिंटस LXL यूज़ करो, ग्रीन लिंटस प्लेन यूज़ करो, ग्रीन लिंटस BM यूज़ करो आपको ज़्यादा है तो, ठीक है। तो ग्रीन लिंटस का यूजेज जो है वो बहुत ज़्यादा है और मार्केट में अवेलेबल है, मेडिकल पे अवेलेबल है फॉर ड्राई कफ के लिए, ट्रीटेड कफिंग ये यूज़ हो जाए। प्राइस इसका 150.20 पैसे, ठीक है। 115 रुपये का और 20 पैसे, ये 115 रुपये का है। सो आप इजीली मार्केट से इसका जो स्टोरेज है, इट इज़ द टाइटली क्लोज लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर है, ठीक है। और इसका जो ये होता है साइड इफ़ेक्ट, वो वोमिटिंग वगैरह आप सबको हो जाता है, इसलिए ज़्यादा नहीं यूज़ करने का, आपको 5 ml ही ओनली यूज़ करने का, ढक्कन से ही आपको पीना है। ये 100 ml का है। सो आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के पे जितना लिखा हो, एक ढक्कन आपको पीना है या 2 ढक्कन पीना है, तो उसके हिसाब से आपको ये ग्रीन लिंटस रात में खाने के बाद लास्ट में आप सोने जाना तो ये ग्रीन लिंटस लास्ट में एक ढक्कन पी लेना अकॉर्डिंग टू योर डॉक्टर, ठीक है। सो ये आपको इतना समझ गया होगा। ये इजीली और सरल भाषा में मैं बता रही, सो आपको सरल भाषा में समझेंगे, इसलिए सरल भाषा का यूज़ करना पड़ रहा है। सो आपको ये मेडिसिन बेनिफिट वगैरह क्या है, आप ये स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे पढ़ो। और आपको हेडेक वगैरह ज़्यादा हो सकता है साइड इफ़ेक्ट में, और वोमिटिंग हो सकता है ज़्यादा यूज़ करोगे तो, आप ज़्यादा पी लोगे। इसमें अल्कोहल का ज़्यादा ये रहता है, मात्रा रहता है, 99% अल्कोहल रहता है इसमें।